ये एक स्प्लिट केस सेंट्रीफ्यूगल पंप है। इसकी मुकम्मल ओवरहालिंग करना आज हम आपको सिखाएंगे, जिसमें स्टेप बाय स्टेप हर पार्ट को हम आपके साथ शेयर करेंगे। ये इसका पार्ट्स हैं, जिसमें शाफ्ट है, कपलिंग है और उसके साथ इसका एम्पेलर है। ये एम्पेलर बहुत साइड से पानी सक्शन करता है और इसके वेयर रिंग्स है और बेयरिंग्स वगैरह, बुश स्लीव बुशेस, बेयरिंग कवर, बेयरिंग सीज, एवरीथिंग। और आज हम इसमें शाफ्ट इसमें डालेंगे। तो शाफ्ट डालने से पहले हम इसमें इसकी की डालेंगे। की को बहुत एहतियात से डालना चाहिए, इसमें कुछ स्क्रैच ना आ जाए, तो फिर बाद में ये फाइनल पे एम्पेलर सेट करने में हमें थोड़ा मुश्किल पेश आएगी। तो चलिए अभी हम इसमें एम्पेलर डालते हैं। तो इसको थोड़ा सा एम्पेलर की जो जरी होती है और जो शाफ्ट की होती है, इसको थोड़ा सा बराबर करके डालना होता है ताकि इसमें एम्पेलर अच्छी तरह बैठ जाए। और इसको थोड़ा टाइट होके जाएगा तो थोड़ा सा इसको ऊपर उठा के ज़मीन पे थोड़ा मारेगा तो इसमें एम्पेलर इजीली बैठ जाएगा। तो अभी देखो जी, हमारा एम्पेलर बैठ गया है। और थोड़ा सा हैमर से इसको आगे पीछे करके इसको सेंटर कर सकता है। और आगे चल के हम इसकी की भी दिखाएंगे कि किधर बैठा है। की थोड़ा सा एम्पेलर से बाहर आएगा दोनों तरफ, ठीक है, ताकि इसमें स्लीव अच्छे से बैठ सके। अभी हम आपको थोड़ा जूम करके कैमरे में दिखाते हैं तो जो भी है। और इसके बाद इसका जो भी दूसरी तरफ से भी एम्पेलर का की बराबर आना चाहिए, दोनों तरफ 3 mm दोनों तरफ बाहर आएगा। की जो है एम्पेलर की जो बोर होता है उससे बड़ा होता है, ठीक है। तो अभी हम आपको जूम करके दिखा रहे हैं, आपको समझ में आ जाएगा। ये देखो, आपको थोड़ा सा की दिख रहा है ना, ये वाला, ये बाहर आना चाहिए थोड़ा सा, एक तरफ नहीं, दोनों होना चाहिए। एक तरफ होएगा तो बाद में ये स्लीव ऊपर घूम जाएगा। इधर भी आप थोड़ा जूम करके हमको दिखाएगा, ये देखो कि इसका बाहर है। तो अभी हम इसका स्लीव का जो बुशेस है वो हम डाल रहे हैं। अभी स्लीव की बुशेस इसके दोनों तरफ होती हैं, 2 बड़े बुशेस होते हैं, 2 छोटे बुशेस होते हैं। हम आगे चल के आपको बताएंगे। ये जो बड़ा बुशेस है इसके ऊपर एक ओ रिंग होता है। ओ रिंग को आप अच्छे से लगाना और इसके ऊपर थोड़ा सा ग्रीस लगा लेना ताकि ये ईज़िली अंदर चला जाए। तो इसका मकसद क्या होता है कि ये जो बुशेस का मकसद ये होता है कि ये शाफ्ट जो होती है इसको पानी से डैमेज होने में बचाता है। कभी आपका शाफ्ट डैमेज नहीं होएगा, पानी नीचे नहीं जाएगा, पूरी शाफ्ट जो है ना सील हो जाएगी। तो इसलिए ये सील भी डालते हैं। तो आगे चल के हम इसके साथ में छोटे बुशेस भी दिखाएंगे। थोड़ा सा शाफ्ट को ग्रीस लगा लेना चाहिए ताकि ये ईज़िली आसानी से चला जाए। और क्योंकि ओ रिंग थोड़ा सा मोटा होता है तो थोड़ा सा टाइट होके जाएगा, तो इसका मतलब थोड़ा अच्छा है, टाइट जाना चाहिए। लूज़ होएगा तो पानी अंदर जाएगा, लीक हो जाएगा, ठीक है। अभी देखो ये हम डाल रहे हैं, तो इसके अंदर कट होता है। तो कट का जो की का कट है और ये स्लीव का कट है, दोनों को आपस में बिठाने का है ताकि फंस सके, ताकि ये एम्पेलर के साथ ही स्लीव भी घूमे। अभी ये छोटा बुशेस है तो इसको भी हम लगा लेते हैं साथ में। इसको लगाने के लिए हम थोड़ा सा पीछे से हैमरिंग करेगा ताकि ये इजीली आसानी से आगे चला जाए, टाइट होता है। तो देखिए अभी हम हैमर से इसको आगे कर रहा है, तो हल्का हल्का मारना है ताकि ये हमारे जो छोटे वाले बुशेस है ये डैमेज ना हो जाए। डैमेज हो जाएंगे तो फिर ये आगे नहीं जाएगा, बाद में ये निशान आ जाएगा। देखिए हमारा ये आसानी से फिक्स हो गया। अभी हम दूसरी तरफ इसका डालेंगे। इसको अच्छे से चेक कर लें कि शाफ्ट पीछे ना जाए, ये बहुत एहतियात से डालना होता है, फिर आगे पीछे होएगा तो आपकी ये बेयरिंग की सेटिंग पूरी ख़राब हो सकती है। ये दूसरा बुशेस है, ठीक है। तो इसकी हम आपको की दिखाएंगे। ये जो हम एम्पेलर की है, शाफ्ट में की लगी हुई है, तो ये की और जो स्लीव की है ना, दोनों को एक साथ बैठाते हैं। अभी हम इस वाले ओ रिंग को भी हम ग्रीस लगा लेते हैं ताकि ये आसानी से चला जाए।
अभी हम अच्छे से इसको ग्रीस लगा के हम दिखाते हैं। ये देखें, इसके अंदर की तरफ भी ग्रीस लगा लें और शाफ्ट को भी ग्रीस लगा लें ताकि ये आसानी से चला जाए। और अभी देखें हम डाल रहे हैं, बिल्कुल सीधा की के अंदर जाके इसको बिठाने का है ताकि ये जब हमारा ये पूरा इम्पेलर चले, साथ में ये बुशेस भी स्लीव भी बुश चले। ये बुश है हमारा छोटा वाला, इसको भी थोड़ा थोड़ा हैमर मार के इसकी मदद से ये यानी कि बड़ा वाला स्लीव हमारा कट में बैठ जाएगा। ठीक है, देखें अभी हम बिठा रहे हैं इसको। बहुत एहतियात से मारना है कि बुशेस का आगे से कॉलर भी ख़राब ना हो, शाफ्ट के ऊपर हैमर भी ना लग जाए, बाद में आपका बेरिंग बैठने भी बहुत मुश्किल होएगा और जो इसका कपलिंग है उसमें बैठने में मुश्किल होगा। अभी ये देखो हमने दोनों तरफ से ये स्लीव लगा ली हैं और अभी हमारा स्लीव की तरफ से रेडी है। अभी दोनों तरफ आप देख सकते हैं, ये देखो ओ रिंग भी अंदर बैठ गया है। ठीक है, और उस तरफ भी हमारा ओ रिंग समेत पूरी स्लीव बैठ गई है। ओके, अब इसमें हम थोड़ी सी सिलिकॉन इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि ये जो छोटा बुश लगाएंगे ना हम साथ में, वैसे तो इसमें हम वो लगाते हैं, एक रिंग आता है, लेकिन अभी हमारे पास रिंग नहीं है, तो हम थोड़ा सा सिलिकॉन लगा के बुश को लगा देंगे तो हमारा ये पानी इसके अंदर नहीं जाएगा। ठीक है, पानी इसके अंदर नहीं जाएगा तो इसकी शाफ्ट भी हमारी सेफ रहेगी। जी, ये देखें हम थोड़ा थोड़ा इर्द गिर्द ग्रीस लगा रहे हैं ताकि हमारा बुश अच्छे से सिलिकॉन के साथ लग जाए। तो ये सेम ऐसा ओ रिंग की तरह ही काम करेगा, लेकिन वैसे तो इसमें रिंग लगाना चाहिए। एक वाइट कलर का एक फ्लैट रिंग आता है जो कि पानी उसके शाफ्ट के साथ ना लगे। इसका भी मकसद ये होता है, तो दोनों स्लीव और छोटा बुश लगाने का मकसद यही है कि जो हमारी शाफ्ट है ना वो पानी से प्रोटेक्ट रहे, ताकि जो पानी है कभी भी हमारा फ्यूचर में ये स्लीव डैमेज हो तो हम ये स्लीव ही चेंज कर दें, क्योंकि अभी हमारा डायरेक्ट शाफ्ट पानी में चलेगा तो फिर वो हमारा शाफ्ट ख़राब होने का ख़दशा है। अभी हम इम्पेलर का वेयर रिंग लगाएंगे। वेयर रिंग लगाने का बहुत एहतियात करना पड़ता है। इसका जो वेयर रिंग का लॉक होता है, जो एक तरफ सेंटर में नहीं होता, ये एक तरफ ज़्यादा होता है वेयर रिंग, एक तरफ कम होता है। तो जो ज़्यादा वाला साइड है वेयर रिंग का वो इम्पेलर की तरफ होना चाहिए। जब बेस पे लगाने के वक्त हम आपको इसकी पूरी डिटेल देंगे ये क्यों ऐसा लगाना चाहिए, और ये फ्रीली मूव होना चाहिए और ज़्यादा भी क्लियरेंस नहीं होना चाहिए इम्पेलर के कॉलर में और वेयर रिंग के दरमियान। ज़्यादा क्लियरेंस होएगा तो ये पंप की परफॉर्मेंस पे इफ़ेक्ट कर सकता है और इसका बहुत इम्पोर्टेंट रोल होता है। तो इसके बाद हम इसका जो ग्लैंड पैकिंग का स्टफिंग बॉक्स है वो लगाएंगे। तो इसमें हमने ऑलरेडी ग्लैंड पैकिंग रिप्लेस कर दी है और इसमें हम अच्छी तरह ग्रीस लगा देंगे ताकि ये आसानी से शाफ्ट में चला जाए। और हम इसके बाद इसको इसके अंदर डाल देते हैं। उससे पहले हम थोड़ा सा शाफ्ट को ग्रीस भी लगा लेते हैं ताकि ये फ्रीली मूव हो सके जब हम इसको बेस के अंदर बिठाएगा, क्योंकि इसको आगे पीछे करने की ज़रूरत पड़ सकती है। ठीक है, अभी हम इसको आसानी से बिठा लेते हैं। तो इसका जो सेंटर होता है, ये जो एयर वाला नट लगा हुआ है उसके ऊपर हम इसको ऊपर की तरफ कर लेंगे। ठीक है, अभी हमें इसको इसमें स्टफिंग बॉक्स लगा दिया है। ये एक सील और बैरिंग में पानी ना जाए उसके लिए ये सील होता है, नॉर्मल रबड़ का सील होता है। और उसके बाद हम जो बैरिंग का होजिंग होता है उसका कवर लगाएंगे। उसके अंदर सील होता है बैरिंग की, जो ग्रीस बाहर की तरफ ना आ जाए, तो उसमें हमने सील डाल दिया था। तो इसको हमने ऐसे पहले से सब कुछ डाल लेना, एक चीज़ भी भूलना नहीं है, अदरवाइज़ हमको बैरिंग डाल देंगे तो फिर सब कुछ बाद में निकालना पड़ सकता है। तो ये हमारा बैरिंग कवर लग चुका है। तो अभी हम इसमें बैरिंग डालेंगे। बैरिंग डालने से पहले आपको बैरिंग भी हमारा नया था तो हमने ये खोला था। तो अभी देखो ये कट जो होता है ना ये बैरिंग का, इस बैरिंग के अंदर एक छोटा सा बुश है, उसमें एक झरी है। तो वो झरी के अंदर यानी कि की है, की के अंदर यानी कि आपको बिठा देना, थोड़ा सा ग्रीस लगा लेना है ताकि बैरिंग ईज़िली चला जाए।
तो इसके आगे थ्रेड है तो बहुत एहतियात से डालना है ताकि थ्रेड ख़राब ना हो। तो अभी हम बेरिंग डाल रहे हैं, थोड़ा थोड़ा हैमर मारेंगे ताकि बेरिंग अंदर चला जाए। तो कोशिश करें बेरिंग के ऊपर चोट ना लगे, तो हल्का हल्का मार के तो आसानी से बेरिंग चला जाता है, ज़्यादा टाइट नहीं होता। और पीछे से भी आप हैमर मारेंगे तो बेरिंग चला जाएगा। तो हम आपको दिखा रहे हैं ये वाला बेरिंग कैसे डालते हैं। पीछे से हैमर मारने का मकसद है कि बेरिंग चला जाएगा। अगर फ्रंट पे थ्रेड है, थ्रेड पे अगर हैमर लगेगा तो जो उसको थ्रेड ख़राब होने का ख़तरा है। तो हमने ये बेरिंग डाल लिया है और अल्हम्दुलिल्लाह बेरिंग आसानी से डल चुका है। बस साथ साथ में पूरा फिक्सिंग करते वक्त ये एहतियात करना है कि कोई भी चीज़ जो स्लीव आगे पीछे ना निकले, जब तक दोनों बेरिंग ड्राइव साइड और एंड साइड पे बेरिंग ना लग जाए। अभी हम ये बेरिंग को लॉक करने के लिए एक वाशर और उसके ऊपर एक चेक नट लगा रहे हैं। तो इसको अभी से ही टाइट कर लें ताकि हमें बाद में परेशानी ना हो और बेस में लगाते वक्त हमारा, वरना ये नट टाइट नहीं होता बेस में, पर बहुत मुश्किल हो जाता है। अभी हमने ये नट चेक नट लगा दिया है और इसको हम अभी टाइट कर देंगे। तो इसको टाइट करेंगे तो अभी सबसे पहले हमने ये फ्रंट साइड पे बेरिंग लगाना है, अब बैक साइड पे नहीं लगाना, फ्रंट साइड पे बेरिंग लगाना है। तो बाद में हम आगे चल के आपको बताएंगे। फिर हम एम्पेलर का सेंटर करना होता है बेस में, तो उससे पहले फ्रंट साइड पे हम लगाएंगे, तो हम पीछे से भी बेरिंग लगाएंगे तो हम आपका जो एम्पेलर का सेंटर हो जाएगा। अभी देखिए हमने इसको टाइट कर रहे हैं, पेचकस लेके एक स्क्रू ड्राइवर ले लेना है आपने और थोड़ा हैमर मारेंगे तो ये टाइट हो जाएगा। इसको आप पाइप रेंच से भी टाइट कर सकते हैं, लेकिन अभी हमने हाथ से टाइट कर दिया है। तो अभी थोड़ा थोड़ा हैमर मारेंगे तो ये अच्छे से लॉक हो जाएगा। अभी देखो हमारा बेरिंग भी ठीक है, बिल्कुल अच्छी तरीके से लग गया है। और अभी हम इसका दूसरी साइड का लगाएंगे। अभी देखिए हमारा पूरा एक तरफ का नॉन ड्राइव साइड का मुकम्मल हो चुका है। अभी हम ड्राइव साइड पे लगाएंगे। तो ड्राइव साइड पे हमको डालने से पहले इसमें भी वेयरिंग डालना है, और वेयरिंग डालने का वही तरीका है जो मैंने पहले बताया आपको। जो वेयरिंग में दो लॉक होते हैं, वो लॉक जो एक तरफ लॉक सेंटर में नहीं होगा, एक तरफ सेंटर से बिल्कुल हट के होगा। जो कम साइड है वेयरिंग की, वो आपको एम्पेलर के अपोजिट में रखना है, क्योंकि बेस में ये डिज़ाइन ऐसा किया जाता है। ये देखिए अभी मैं आपको दिखाऊंगा। ये देखो लॉक जो एक तरफ कम है, एक तरफ वेयरिंग ज़्यादा है। जो कम वाला वो बाहर की तरफ रखना है, जो ज़्यादा वाला साइड है अपोजिट में, उसको आपने अंदर डाल देना है। अभी चेक करना है इसको, फ्री हो मूव होना चाहिए, लॉक भी मजबूत होने चाहिए, लॉक निकले नहीं होने चाहिए, वरना बाद में आपको तंग करेगा ये वाला सिस्टम। अच्छे से शाफ्ट को क्लीन कर देना है, ताकि अभी हम इस पे स्टफिंग बॉक्स लगाएंगे और बेरिंग कवर लगाएंगे, सील लगाएंगे। तो अभी हमने इसमें बुश डालने का बाकी था हमारा। तो ये बुश डालने के लिए हम पहले इसको भी थोड़ा सा ग्रीस लगा लेंगे, ताकि ये शाफ्ट को हमारा ऊपर पानी वगैरह लीक ना हो। थोड़ा सा इसको बराबर कर लेना है, जिधर बेरिंग बैठना है उसके बाद में ये, उससे पहले ये लगना है, तो इसको बिल्कुल बराबर कर लेना है। इसलिए हमने बेरिंग पहले उस तरफ लगाया था। ये स्टफिंग बॉक्स है और पहले हमने इसको ग्रीस लगा लेना है थोड़ा सा, ताकि ये आसानी से चला जाए। इसमें हमने ग्लैंड पैकिंग ऑलरेडी लगा दी थी। इसमें 9 mm का ग्लैंड पैकिंग लगता है। अभी हमने ये इसको बैठा दिया है। तो अभी देखें ये आसानी से बैठ गया है। ये जो इसका कट होता है ना, ये कट होता है, ये ऊपर की तरफ होता है, ये आपने याद रखना है, ठीक है। इसके ऊपर मार्किंग भी होता है, बिल्कुल लाइन होता है, ये फ्रंट ऊपर की तरफ आएगा, हेड की तरफ, ठीक है। ये देखो ये बेयरिंग साथ साथ में अपने चेक करते रहना है, कुछ चीज़ आपकी बच ना जाए, क्योंकि जब बेयरिंग लगा देंगे तो बाद में निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है बार बार। ये हमने इसकी प्रोटेक्टिव सील बोल सकते हैं आप इसको, आप कुछ भी बोल सकते हैं इसको, ताकि कभी ग्लैंड पैकिंग लीक हो तो ये पानी जो है ना बेयरिंग की तरफ ना जाए, उसकी प्रोटेक्शन के लिए होता है। अभी हम ये छोटा वाला बुश होता है, स्लीव बुश होता है, इसको वैसे तो रिंग लगाना चाहिए,
तो लेकिन अभी हमारे पास रिंग नहीं है, तो हम ये सिलिकॉन भी लगा सकते हैं। ये देखो हमारा ये आसानी से लग गया है। तो अभी हम इसके पीछे एक छोटी वार्शल होता है बिल्कुल शाफ्ट के साइज़ का, वो लगाएंगे। वो लगाने के बाद इसके पीछे हम बेरिंग लगाएंगे। ये देखो ये शाफ्ट वाशर लग गया है। तो ये वाशर क्या काम करेगी, जब हम बेरिंग लगाएंगे तो ये छोटी वाली स्लीव जो हमने लगाई है उसको ये बाहर नहीं आने देगी, ये बिल्कुल उसके बिल्कुल बराबर है। तो ये बेरिंग है, ये बेरिंग अभी हम लगाएंगे, इसको थोड़ा थोड़ा हैमर से मार लेंगे। तो ये थोड़ा सा इधर से हार्ड जाता होता है बेरिंग, क्योंकि ये थोड़ा सा रस्टर्ड है शाफ्ट। हल्का हल्का हम इसको हैमर मार लेंगे ताकि ये थोड़ा सा अंदर चला जाए। बाद में इसको हम वर्टिकल कर लेंगे शाफ्ट को, ठीक है। तो देखें अभी हम इसको वर्टिकल करेंगे ताकि ये इजीली चला जाए। ये हम पहले शाफ्ट थोड़ी सी पीछे चले जाती है, स्लीव के ऊपर से बाहर चला जाती है, थोड़ा थोड़ा इसको उधर से मारना ताकि लेवल हो जाए। अभी इसलिए हमने इसको नीचे रख लिया ताकि शाफ्ट ऊपर नीचे ना हो। अभी हमने इसको एक पाइप का पीस ले लिया है और बेरिंग डाल रहे हैं, हल्का हल्का बेरिंग ठोकना है इसको। तो बिल्कुल बराबर साइज़ का पाइप लेना है आपको, 1.5 इंच का पाइप ले लो, तो या 1/4 का, तो वो इसलिए इजीली आपका बेरिंग इसमें चला जाएगा। तो ये देखें अभी हम इसको थोड़ा थोड़ा हैमर मार के बेरिंग को इंस्टॉल कर रहे हैं। तो ये बहुत एहतियात से करना होता है कि शाफ्ट के ऊपर स्क्रैच ना आ जाए, तो फिर आपका ये नहीं होगा। हमारा ये बेरिंग अच्छी तरह बैठ चुका है और ये बेरिंग अभी इसके नीचे वाशल के साथ इसकी बेरिंग का जो अंदर का कॉलर है वो टच हो गया है। इसकी वजह से ये जो छोटा बुश है हमारा वो भी लॉक हो गया है, अभी वो भी अपनी जगह पे बैठ गया है। ये अभी मैं आपको दिखाता हूँ बेरिंग का किधर तक बैठा है। ये देखो ये घूमता है और साथ में ये बुश भी साथ में बैठ गया, स्लीव के साथ भी बैठ गया और बेरिंग के साथ भी अच्छे से टच हो गया है। तो ये लूज़ नहीं होना चाहिए, बेरिंग पिछला डालने का यही निशानी होता है कि हमारा ये बुश जाम हो जाए। अभी हम इसको सीधा कर लेते हैं और इसकी जो भी सेटिंग है, मसलन इसका जो वेयरिंग निकल गया है और स्टफिंग बॉक्स है, इसको सीधा कर लेना है। और ये जो वेयरिंग है, ये वेयरिंग का एक लॉक होता है ना, वो निकल गया है, इसको लगा लेना। और इसको बहुत एहतियात से लगाना, जब ये बिठाते वक्त भी कभी कभी निकल जाता है, तो ये लाजम इसमें लगाना चाहिए ताकि वेयरिंग पंप चलते वक्त ये साथ में ना घूमे। ये पंप चलते वक्त ये साकत होता है, यानी कि ये नहीं घूमता। ओके। और उसके बाद ये हम बेरिंग का जो फ्रंट साइड का बेरिंग उसका प्लेट है, और ये हम अभी बैक साइड का जो इसका बेरिंग होजिंग है उसको डालेंगे। तो इससे पहले हम बेरिंग में ग्रीस लगा लेंगे ताकि जब हम इसको बंद कर दें तो इसमें ग्रीस हो। तो ये ग्रीस अच्छा वाला डालना चाहिए हमेशा इसमें। और बेरिंग की ग्रीस लगाने के बाद हम आपको होजिंग डालना भी बताएंगे। जिन्होंने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ वो चैनल को सब्सक्राइब कर दे ताकि आने वाली नई वीडियो का आपको लिंक मिल सके। तो मैं फायर रिलेटेड के मतलब की वीडियो अपलोड करता हूँ। ये अभी बेरिंग का हम होजिंग डालेंगे, तो इसको भी अच्छी तरह हम ग्रीस लगा लेंगे ताकि बेरिंग को चलते वक्त लुब्रिकेट रहे ग्रीस से। और बाद में भी हम ग्रीस गन के साथ भी डाल सकता है, लेकिन अभी हम ओवर हालिंग कर रहे हैं तो अभी हम डाल सकते हैं इसको। अभी ये देखो आराम से बिठाना बराबर करके, और इसको थोड़ा थोड़ा हैमर से हल्का हल्का मारना है ताकि ये बेरिंग अपनी जगह पे बैठ जाए। तो ये देखो अभी हमारा बेरिंग बैठ रहा है। तो बहुत एहतियात से बिठाना चाहिए इसको बेरिंग को, ताकि कभी बाहर निकालना पड़ जाए तो ये बाहर निकल जाए। बिल्कुल बराबर चारों तरफ इसको हल्का हल्का हैमर से इसको पुश कर देना अंदर की तरफ। अभी ये जो बेरिंग के ऊपर का होजिंग का कवर है, इसको 3 बोल्ट लगते हैं 17 के। तो इसको हम अभी बोल्ट भी साथ में एक दफ़ा ही लगा देंगे, और इसको बोल्ट पहले लगाने पड़ते हैं। जो फ्रंट साइड वाले है जिसको नट लगाया हमने बेरिंग को, वो बाद में भी लगा सकते हैं, इसको आपको अभी लगाना है। ये अभी हम इसको तीनों बोल्ट लगा लिए हैं, ठीक है।
तो इसके बाद हम इसको स्पानर के साथ टाइट करेंगे। तो बाद में जब हम कपलिंग लगा लेंगे तो फिर हम इसमें बोल्ट नहीं डाल सकता, तो ये बोल्ट पहले ही डालने पड़ते हैं ताकि ये बाद में हमें मुश्किल ना हो। तो अभी हम इसको स्पानर के साथ टाइट कर लेते हैं ताकि बैरिंग अपनी जगह से हिले ना। हाउसिंग भी हमने जल्दी जल्दी टाइट कर ली हैं ताकि वीडियो लंबी ना हो, तो ये पहले टाइट कर लेने हैं। अभी हम फ्रंट साइड वाले में ग्रीस लगाएंगे थोड़ा सा बैरिंग के ऊपर। बैरिंग हमने पहले फिक्स कर दिया था, नट वाशर रख के फिर नट को टाइट कर दिया था, चेक नेट को। तो अभी हमने इसको भी अच्छी तरह ग्रीस लगा ली है, ठीक है। तो कोशिश करें अच्छा वाला ग्रीस लगाएं ताकि ये लंबा अरसा तक चले। अभी ये होजिंग है और इसके होजिंग में डिफरेंस है पहले वाले से, क्योंकि ये आगे से बंद है, क्योंकि ये हमारा एंड पॉइंट है। तो इसको भी थोड़ा थोड़ा हैमर मार लेंगे। तो इसके बोल्ट आप लूज़ भी रख सकता है उधर, क्योंकि थोड़ा सेटिंग करते वक्त आपको इसको लूज़ रखना होता है, बाद में आपको टाइट कर सकता है, ठीक है। अभी हम इसकी भी प्लेट को आगे कर देंगे, इसके बोल्ट लास्ट में लगाएंगे उधर जब हम इसको बेस में बिठाएंगे, ठीक है। अभी ये हमारा बेस है जो बिल्कुल कचरा हो गया था, इसमें पानी है, गैसकट वगैरह और बोल्टों में पानी लगा। अभी हम इसको अच्छे से सफाई करेंगे और पुराना वाला जो गैसकट लगा हुआ उसको हम रिमूव कर देंगे। इसके ऊपर हम नया गैसकट बनाएंगे। तो अभी हम इसको सफाई करेंगे और इसको नया गैसकट बनाएंगे। ये हमारा ऊपर वाला हेड है, तो इसको भी हम सफाई कर अभी हम इसका जो हेड का सफाई कर लेंगे और जल्दी जल्दी इसका गैसकट बनाएंगे। और गैसकट बनाने के बाद हम आपको दिखाएंगे कि गैसकट कैसे बनाया जाता है। अभी हमने इसको हेड को सफाई कर लिया है, ये देखो ये हेड गैसकट पेपर लिया है और इसको स्पाइनर की मदद से हल्का हल्का मारेंगे और ये देखो हमारा गैसकट बन गया है। तो ये अच्छे तरीके से बनाना, दोनों तरफ बनाना है। मैंने एक तरफ बना के दिखाया है, सेम उसी तरीके से आप दूसरा गैसकट भी बना सकता है। अभी हमने इसके ऊपर इम्पेलर का पूरा सेट रख दिया है और मैं ये बोल्ट 3 बोल्ट लगते हैं फ्रंट साइड पे और 3 बोल्ट ही इसके बेरिंग होजिंग के बेस के साथ लगते हैं। यह इनको मैं अभी मिला लिया है और टाइट कर रहा हूँ। तो ये पहले हल्के हल्के मिला लेने हैं। तो ये बोल्ट लगाने से पहले आपने बहुत एहतियात से मिलाना है इसको, तो बराबर पे रख के टाइट करने हैं ताकि इम्पेलर का जो सेटिंग है वो बराबर हो जाए। अभी ये मैं बोल्ट जल्दी जल्दी इसको टाइट कर लेता हूँ ताकि वीडियो लंबी ना हो। मैंने फ्रंट साइड के टाइट कर लिए हैं और ये देखो अभी इम्पेलर बिल्कुल बराबर घूम रहा है, सही है। अभी मैं इसको आपको ये इसकी सेटिंग करके दिखाता हूँ। ये देखो इसका इम्पेलर का सेटिंग सेंटर में होना चाहिए। इम्पेलर को आपको मैं दिखाता हूँ वीडियो जूम करके, ये देखना। ये देखो मैं उंगली की मदद से दोनों तरफ आपकी फिंगर जाना चाहिए। ये नहीं है एक साइड पे इम्पेलर ज़्यादा हो दूसरी साइड पे बिल्कुल बॉडी के साथ टच हो, तो ऐसा फिर वेयरिंग इम्पेलर के साथ टच होएगा और फिर बाद में कटिंग हो जाएगा और बाद में बहुत डेंजर साउंड देगा। अभी इसको इम्पेलर को थोड़ा हैमर मार के सेटिंग कर लेना है। अभी हम इसका ड्राइव साइड का होजिंग का बॉडी के साथ बोल्ट लगा लिए थे। अभी मैंने इसको जल्दी जल्दी टाइट कर लेता हूँ ताकि वीडियो लंबी ना हो। ओके, अभी मैं ये तीनों पहले मिला लेने हैं, फिर इम्पेलर का सेंटर कर लेना है, बाद में आपने ये इनको फुल टाइट कर देना है। अभी मैं ये देखो इम्पेलर घुमा रहा हूँ, बिल्कुल आसानी से घूम रहा है और वेयरिंग के साथ टच भी नहीं हो रहा। और वेयरिंग इसमें ऐसा लूज़ होना चाहिए हल्का हल्का, ये दिखाता हूँ। और इम्पेलर के साथ टच भी नहीं होना चाहिए, लूज़ होना चाहिए और इम्पेलर के साथ टच भी नहीं होना चाहिए, देखो ऐसा। और इम्पेलर बिल्कुल वेयरिंग में बराबर आना चाहिए। और ये स्टफिंग बॉक्स के लॉक बेस के में कट में जाने चाहिए, वेयरिंग के भी जो लॉक है बेस के कट में जाने चाहिए और दोनों तरफ सेम ये होना चाहिए। देखो ये लॉक में बैठे हुए हैं, ये भी लॉक में बैठा हुआ, स्टफिंग बॉक्स का लॉक में बैठा हुआ, बेस में लॉक में, ठीक है। ये देखो ये हमने अभी टाइट कर दिए हैं। और उसके बाद ये कपलिंग हमने लगा दी थी और कपलिंग को भी सेंटर कर लेना है, मोटर को भी साथ में सेंटर कर लेना है और उसमें बिठा देना है। अभी ये हम कपलिंग का एक एलेंकी का ग्रिप स्क्रू होता है 4 mm का, तो अभी हमने उसको भी
टाइट कर देना है ताकि ये चलते वक्त ये कपलिंग पीछे की तरफ ना जाए और हमारी ये बॉडी को टच ना हो। तो इसको अच्छे से टाइट कर लेना है, ये भूलना नहीं है, तो वरना बाद में ये ख़राब हो सकता है शाफ्ट भी। अभी ये हमारा अच्छे से टाइट हो गया है और हमारा मोटर के साथ कनेक्ट हो गया और ये देखो मोटर के साथ कपलिंग भी घूम रहा है। और इसकी हमने अलाइनमेंट कर ली है। अलाइनमेंट बहुत ज़रूरी है वरना आपका कपलिंग के सेंटर वाला रबड़ ख़राब हो जाएगा। ये देखो इधर वेयरिंग भी हमारा बिल्कुल सही है, कोई साउंड नहीं दे रहा है। ठीक है, अभी देखो ये इतना 3 से 4 mm गैप होना चाहिए इसमें, ये देखो बिल्कुल बराबर है। अभी हम सिलिकॉन लगा लेंगे तो हमारा ये फिनिश हो गया है। हम पैदल वगैरह अभी हम सिलिकॉन लगा के इसके ऊपर गैस्केट लगाएंगे ताकि इसके ऊपर हम हेड रख सकें। तो ये सिलिकॉन लगाना ज़रूरी तो नहीं होता लेकिन फिर भी हम लगा लेते हैं ताकि कोई लीकेज ना हो। तो अभी मैं जल्दी जल्दी सिलिकॉन लगा लेता हूँ और उसके ऊपर गैस्केट भी बिठा लूँगा। दोनों तरफ सिलिकॉन हल्का हल्का लगा लेना है। तो जिन्होंने मेरा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ वो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दे। मैं ये फायर पंप के रिलेटेड ही वीडियो बनाता हूँ, कंट्रोल पैनल और मैकेनिकल साइड्स वगैरह की। और अभी देखा मैंने एक तरफ गैस्केट लगा लिया है, अभी दूसरी तरफ भी हम गैस्केट लगा रहा है। तो अभी हमारा सिलिकॉन हल्का हल्का लगा देना है। अभी हमने गैस्केट बिठा दिया है और इसके ऊपर भी हल्का हल्का सिलिकॉन लगा देना है, फिर इसके ऊपर हम हेड बिठा देंगे। हल्का लगा हमने ऊपर भी लगा रहे हैं। तो इसमें सबसे मेन चीज़ ये होती है कि आपने इम्पेलर का सेंटर करना है। इम्पेलर को बेस के अंदर बिल्कुल सेंटर होना चाहिए और वेयरिंग को इम्पेलर के साथ टच नहीं होना चाहिए वरना ये बाद में साउंड भी मारेगा और ये शाफ्ट वगैरह को भी डैमेज कर सकता है इम्पेलर की। तो अभी हमने इसका हेड बिठा दिया है तो इसके ऊपर हम बोल्ट लगा रहे हैं। टोटल इसके 16 बोल्ट होते हैं, 16 बोल्ट होते हैं। वाशल भी नीचे होती है, पहले अपने वाशल लगानी बाद में अपने ये कैप वाला बोल्ट लगा देना है। तो बोल्ट पहले मिलाएं तो बाद में इनको बराबर टाइट करना है। अभी देखो हमने ये सारे बोल्ट मिला लिए हैं तकरीबन। तो अभी हम ये इनको टाइट कर रहे हैं तो इसके बाद हम आपको टेस्टिंग दिखाएंगे। तो अभी हम इसको आपको इसकी टेस्टिंग भी दिखाते हैं कि कितना ये प्रेशर उठा रहा है। अभी तकरीबन हमारे सारे बोल्ट अभी टाइट हो चुके हैं तो सबको बराबर टाइट करना है ताकि ये अच्छे से टाइट हो जाए। तो इसकी अभी हम आपको ये एयर वाले पाइप है दोनों तरफ, आगे और पीछे, तो स्टफिंग बॉक्स में एक लगेगा और दूसरा हेड की तरफ लगेगा। तो ये हमने लगा दिए हैं और इनको फिर अच्छे से टाइट कर देना है ताकि, और थोड़ी सी टिफ्लम टेप लगा लेनी ताकि ये बाद में लीक ना हो। अभी हमारे दोनों लग गए हैं। अभी ये हम डिलीवरी साइड वाली गेज लगा रहे हैं जिससे हम प्रेशर को देखेंगे और इसके बाद हम सक्शन वाली गेज भी लगाएंगे। तो ये गेज बहुत एहतियात से लगानी होती है क्योंकि ये जो नीचे वाला पाइप होता है वो बेस में लगा होता है, तो बेस में अगर थोड़ा सा ज़्यादा ज़ोर लगाएंगे तो बेस में टूट भी सकता है। तो फिर ये अभी हमारी सक्शन वाली गेज है, इसको भी हम टाइट कर लेते हैं। इसके बाद हम इसके ऊपर वाला एयर वाला रिलीफ वाल लगाएंगे, एयर रिलीज वाल लगा देंगे ताकि अब हम सक्शन वाल खोलेंगे तो एयर इसके ज़रिए बाहर आ जाए। तो ये हमने इसको भी लगा दिया है। ठीक है, इसके बाद हम इसकी टेस्टिंग करेंगे। तो ये हमारा अच्छे से टाइट हो चुका है। इसको पाइप रेंच की मदद से भी हल्का ज़्यादा ज़ोर नहीं लगाना। ये देखो हमारी टेस्टिंग होगी, हमने इसको चला के चेक किया है। अभी हमारा पंप भी सही से घूम रहा है, साउंड भी कुछ भी नहीं है। गाइस ये हमारी ओवरऑलिंग मुकम्मल हो चुकी है।